Today we will see mental health services at different levels. Services available for each and everyone who are living in community, according to the primary level, secondary level and tertiary level. As we already know, sub-centers, primary health centers, community mental health centers, psychiatric hospitals or nursing homes are available to provide care for the people or health facilities for the people who are living in the community. So here we will discuss role of medical officer, role of staff nurse, role of multipurpose health workers and community health guides at primary level. Starting with the role of medical officer. Medical officer provides skill to the team members. His responsibility is also ensuring the supplies of the medicines items required in the sub-center, primary health center, community mental health center or psychiatric hospitals. Then it also provides support and supervision of other care personnel. जितने भी healthcare personnel हैं, जैसा भी हमने बोला, staff nurse हो गई, multi-purpose health worker है, community health guide है, तो उनको support करना और supervise करना भी medical officer का role होता है. Next, community को involve करना, initiate करना community involvement. Provide करना treatment for mental ill persons और जितने भी हेल्थ पर्सनल है उनकी वर्किंग को, उनकी फंक्शनिंग को मॉनिटर. अगर हम स्पेशली बात करें पेशेंट के केयर से रिलेटेड, जो मेंटली इल पर्सन है, सो उसमें इफेक्टिव मेजर्स मेडिकल ऑफिसर क्या क्या ले सकते हैं, जैसे कि करेक्ट डायग्नोसिस बना के विद एक्सप्लेनेशन, जितने भी अननेसेसरी इन्वेस्टिगेशन है उनको अवॉइड करके, पेशेंट को अच्छे से सुन के, रिलैक्सेशन टेक्निक्स प्रोवाइड करके, टीच करके उनको रिलैक्सेशन टेक्निक, गाइडेंस दे के डेली रूटीन्स और एक्टिविटीज़ क्या क्या होनी चाहिए, किस तरीके से आप अपने डेली रूटीन को करेक्ट कर सकते हैं जिससे मेंटल इलनेस कम हो जाए. देन फैमिली रिसोर्सेज को मोबिलाइज करके और मेडिसिन को यूज़ करके, शॉर्ट पीरियड के लिए मेडिसिन का यूज़ करके और पेशेंट के सेल्फ हेल्प ग्रुप को फॉर्मुलेट करें. सो दीज आर द इफेक्टिव मेजर्स विच कम्स अंडर द रोल ऑफ मेडिकल ऑफिसर. Next, we'll see staff nurses' role. It includes providing first aid, nursing care to inpatient and outpatient both, and providing mental health education to the community. Next is multipurpose health workers' role. It includes identification of cases, providing first aid, referral services, follow-up, and mental health education. And the last, community health guide or any voluntary role includes identification of cases, referral services, follow-up, and mental health education. Next we'll see mental health services available at secondary level. General hospitals, psychiatric units, government and private psychiatric hospitals, voluntary organizations are available to provide care at secondary level. So the activities of psychiatric hospital includes outpatient treatment, inpatient treatment, education and training provide karna, researches karna, rehabilitation provide karna, jo patients टर्शरी लेवल में पहुंच चुके हैं तो वो सेकेंडरी लेवल में जो आपका साइकेट्रिक हॉस्पिटल है वो भी टर्शरी लेवल के लिए रिहैबिलिटेशन के लिए सेटअप प्रोवाइड करता है. देन रेफरल सर्विसेज भी अवेलेबल होती है आपकी साइकेट्रिक हॉस्पिटल में सेकेंडरी लेवल पे. फॉलो अप के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, मेंटल हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करवा सकते हैं और कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम्स भी हम साइकेट्रिक हॉस्पिटल पर एट सेकेंडरी लेवल ऑर्गेनाइज कर सकते हैं. नेक्स्ट वील सी मेंटल हेल्थ सर्विसेज एट टर्शरी लेवल. टर्शरी लेवल पे मेनली वो पेशेंट्स आते हैं जिनको क्रॉनिक इलनेस हो चुकी है और जिनके अब सिम्टम्स आप कम्प्लीटली सबसाइड या ट्रीट नहीं कर सकते हैं. पेशेंट को ट्रीटमेंट के साथ ही चलना पड़ेगा, ट्रीटमेंट रेजिमेन के साथ ही चलना पड़ेगा पूरा लाइफ टाइम. तो उन पेशेंट्स के लिए रिहैबिलिटेशन बहुत इफेक्टिव होता है जो कि हम टर्शरी लेवल में हम पेशेंट को प्रोवाइड करते हैं. गवर्नमेंट और प्राइवेट साइकेट्रिक हॉस्पिटल्स में रिहैबिलिटेशन सेंटर्स हैं वो अवेलेबल होते हैं. वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन इसमें सर्विसेज प्रोवाइड करती है रिहैबिलिटेशन की और नॉन गवर्नमेंटल मेंटल हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी काफ़ी अमाउंट में अवेलेबल है टू प्रोवाइड सर्विसेज रिलेटेड टू द टर्शरी लेवल. नेक्स्ट एक्टिविटीज जो आपकी टर्शरी लेवल में आती है, रिहैबिलिटेशन हमें पता ही है, फैमिली पेशेंट मेंटल हेल्थ एजुकेशन यहाँ पे भी आता है. तो मेंटल हेल्थ एजुकेशन एक इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट है, उसको आप कहीं पर भी स्किप नहीं करते. कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम आप सेकेंडरी लेवल में भी करवाते हैं और टर्शरी लेवल में भी करवाते हैं. देन फॉलो अप आपका तीनों लेवल पे चलता है. ट्रेनिंग एंड एजुकेशन भी आप प्रोवाइड करते हैं और रिसर्च भी आप मेनली आपका सेकेंडरी और टर्शरी लेवल पे होता है. सो दीज आर दी मेंटल हेल्थ सर्विसेज अवेलेबल एट प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी लेवल. थैंक यू.